जितना तू बात बतैले हम समझ गए तू बहुत समझदार है, लेकिन एक बात बताई तो हथवा कैसे कट गल? यही एक हमारे समझदारी की वजह से भलो। कैसे? जौन चारा काटे वाला मशीन होला ना, ओके चालू करके हम जानबूझ के हथवा नहीं ले गईली हथवा कटल चल गल। तो हमारे बाबू का सही है कि हाँ बाबू बंद कर दिया मशीनिया। तो सारे वो मना हट डाले कौन जरूरत रहल तो के? उसे भी एक सीख मिली गाँव वाले के कि वो लोग भी न डाले, नहीं तो हथवा कट जाए उन लोग भी हमरे नियर हो जाए। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। बाप को मत सिखा चल। सारे पगला है काम ना हथवा का अगर तू नहीं ले तो चिबैते जइबा करी। वो तो तोके पता है चिबाई, हमको पता चिबाई, मगर हम चाहत कि बच्चन के पता चले, बच्चन के तो नहीं पता हो ना। यह समझदार जो उनकी अपने आप के सोचला हमसे ज्यादा दुनिया में कोई समझदार हब्बे ना होला। ए छन्नू भाई पूरा समनिया निकाल देने वाली तो क्या और कुछ चाहिए? आधी उधी एक बुआ कह दिले बाड़ी नहीं। हाँ, घंटा नहीं पहले बानी। अरे वो कह दिया आधा किलो। अच्छा अरे हो गल बा देख हो गल बा। अरे अनहरा भर ले सब सामान हो गल बा पैक भर ले। अरे सारे हमेशा रात में दुकान खोलले, कबो दिन में खोल तब ना कहकी ऐसे। और सामान भी ज्यादा नहीं है तेरे दुकान में, सब्जी वब्जी। ये क्या है? अरे आनहर सारे जो बाप से पहले का इलाज करा दिन के रात कहता रे। अरे बहुत बतकाई मत कर, तूने जल्दी जितना सामान है लेके भाग भर के। अरे अनहरा सारे हमारे कुल तेरे जुआ बटखरा कुल भले ले। अरे रुक का बोले? रुक बोरिया नीचे रख हमारे तेरे जुआ बटखरा कुल भल ले जाता है। यह अंधा एके बुझाला हमरा सब कुछ दिखाता मगर एके दिखाइबे ना करला। घर में चाहत ह कितने में देबू? 5 लाख कई घर बेचा थिला। अरे भौजी हमारा कौन डिजाइन ना हला 4 लाख का देबू तो लेब नहीं न लेब। अरे बच्ची जनता है कि ना महंगा ई का दुनिया हो गल ना, बहुत सही तो घर देती 5 लाख में। औरो काम करा हम इतना न दे पाई। तू घर ले वाले है कि कदुई? अरे बच्ची 5 लाख से एको कम ना हुई। अरे भौजी तनी कम करा। नहीं ऐसे कम ना हो पाई। कथ हमरे मम्मी के कुछ गाली देले सा तब हमार मम्मी चौकला। अरे भैया जो दूसरे चाय लेके आओ घर में से। बस मम्मी हम ये सुना चाहती कैसे रे। अरे रुक रे भैया कौना कान से सुन लेगी तोरा करिए ले सा। अरे भैया जो दूसरे चाय लेके आओ। अच्छा दोनों के मारे के हाँ। यह बहरा एकरे सामने के ऊंचा आवाज में बोल दई तो एके लगी कि हम काट देथन, हमारा बजे चढ़ जाई तुरंत। पूछ हमने बेटवा के तोर बेटवा कहाँ हगले है? खेते में हगले है कि घरे हगले है? हमरे नहीं पापा हम खेते में गए, हमें इतना याद हला दीपल पोतल एकदम रहल खेत हम में हगले अइला। पूछ हमने बेटवा से कहाँ कैले हला? हमरे घरे कैले है कि खेते में? हम ऐसे बेवजह बोलब का? का रे सही बताओ कहाँ अगले तू? कसम से बाबूजी हमें इतना तो याद नहीं की, लेकिन इतना हमें याद हो कि हम खेते में हगले और खेत एकदम लीपल पोतल रहा उम्मे हगले हम। अगर पापा देखते अनरान ने ताकत मगर बोला त टनाटन। तो तुअरु मानर रही पागल ना। अनहर या बागर जो हमारा अंगना में हक के धैले चलो करा काट के फेंक। हमारा तो लगा था भौजी तू ही फेंक ले यदि के अपना डर के मारे हक के। अब भोला भाला आदमी पे इल्जाम लगाओ कि अनर बाल आदमी पे। बात किससे बात થઈ ગઈ ચલ तो काय बोले रे? अरे बाबूजी तू आया का? कौन ना तका तो पक्का तुअरी धर होला। रे पगलो गु काटा के चक्कर में मर्डर करेबी का? ये मगर हगलस कैसे हमारे दुआरे पे? नहीं चल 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 यह गुडगुडवा कैसे बोले रे? आएंगे सरवाई मार दे तो गिर गए। पुचवा तबे धरा लगा था।
अरे अनहरा ई कौन हाथ भाजी वाला खेल खेलत रे? अरे उ तो सरवा छुनछुनवा में मार के भाग गल, अगर हाथे लग गल ना फाइट मार के ओकर मुंहे तोड़ देले होई। उ छुनछुनवा मिल गल होता ओकर मार के हड्डी गुड्डी तोड़ देले होई हम। साला हमरा बिना कुछ कैले हमरा के गरियावता। ये साला बिना बात के कैसे करी अरे? अरे साला तोके ना करिले सरे। कौन चीज पुला लगल है जो कही क्या? ये सारा बहिरा के का समझाई कि कुछ बोला तो कुछ सुनाला। अरे सरवा बिना बात के मत सुन रे। बहिरा सही करत रहा तोके मारत रहा। बहिरा एक और मार। ये तीनों मिल में से एक खे अनहरे बा, एक खे समझदार तो ओकरे एक खे हतवा नहीं बा। बहिरे बा ओकरे कुछ सुनैबा नहीं कर। कारे टुनटुनवा तोके लगल हो का? नहीं तोरे बाप के लगल। अरे पियर चश्मा पहने ही ना लौका से सही से न रे। एक तो रात हो गल होला। अच्छा ये बता ना रतिया कि तू हमारे घरवा का करे थे? कुछ भी। अरे साला ई रात हो रे। अरे साला ये दीना हो का? चल सरवा हमें सब्जी तोड़े के बाद। देख भाई तुन्ने के जोन खाए के बाद खो, लेकिन हम तो समोसे खाई। चल सर चल। चल सर कहूँ चल। अरे साला एगो अनहरे बा एक बहिरे बा, हम ना रही ना दोनों मिला दोनों बेला लाख हैं। इसरवा टुनटुनवा हमने के अनहरा बहिरा कहता। अगर हमरे दोनों मिलना रही ना तो ओकर टुनटुनवा के जिंदगी ना कटत। हम तो सिर्फ समोसा खाई और कुछ ना खाई। बे तेरा भाई तो बहिरा होला। ए केकरा का करे तो ना रहे तो हमारी जिंदगी ना कटिका। तब आज से तुम्हारे गांड धोल बंद। अरे भैया तू जानत बाड़े ना हम समझदार है तो अनहरा बहरा साथे घूमिला ऐसे ही ना घूमिला ना। ए भैया ऐसे मत कर रहे, जाना लेना हमारे एक हाथ नहीं हो तो उन्होंने साथे घूमिला, एक हाथ से खाईला एक हाथ से गाड़ दो, अच्छा ना लगी ना। हम तो सिर्फ समोसे खाई बस, तुन्ने के जोन करे क्या कैले हम तो खाई। सरवा इन्होंने के चक्कर में का करे पड़ जाला। ऐसे तो अच्छा हम अपने घरे में अंग्रेजी सीट बैठाई वहीं पे ऑटोमेटिक गाड़ दो। तो नहनो का अम्मा कोनो जरूरत ना, मत तई तई लौका ला मुट टुया के चल लेला। मत कुछ ठीक ना लौकत।